हे गाइस, वेलकम बैक टू क्विक एंड ट्रीट। और आज हम बना रहे हैं मसाला आलू सैंडविच। जी हाँ, ये हम बिना फ्राई करके बनाने वाले हैं। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। इसके लिए हम लेंगे 7 to 8 बॉइल्ड आलू, अमचूर पाउडर, 8 to 9 ग्रीन चिलीज, सम सॉल्ट, जीरा पाउडर, धनिया, चाट मसाला, प्याज, सौंफ, dried mint and some काला नमक with bread। तो आइए सबसे पहले पेस्ट बना लेते हैं हम अनियंस का और ग्रीन चिली का साथ में। इस मसाले को हम थोड़ा तीखा बनाएंगे जिससे इसका टेस्ट बहुत ही शानदार आएगा। तो इसकी प्यूरी बना लेते हैं, वो रेडी है। अब जो आलू हमने बॉईल करे थे उन्हें पील कर लेते हैं। मैं आपको कट करके बता देती हूँ, शानदार बॉईल हो चुके हैं। निशाना लग नहीं रहा है कि डोंट माइंड, क्योंकि मैं एक हाथ से शूट कर रही हूँ और एक हाथ से कट कर रही हूँ। इट्स गेटिंग डिफिकल्ट, बट ये पक चुके हैं। और अब इन्हें मैश कर लेते हैं। चाहे तो हाथ से कर सकते हैं, चाहे तो इससे कर सकते हैं, जैसे आपकी इच्छा। इसे अच्छे से क्रश कर देते हैं। इट्स रेडी। और अब इसमें मिला देते हैं हम हमारा ग्रीन चिली और अनियन का मिक्सचर। बेसिक मसाले इसमें मैंने आपको नहीं बताए थे, तो ऑब्वियसली रेड चिली एंड ये तो हम डालेंगे। तो हमने इसमें डाला है 1 स्पून रेड चिली, सौंफ, थोड़ी सी और, बहुत ही प्यारा फ्लेवर देती है सौंफ इसमें। इसे आप थोड़ा क्रश करके भी डाल सकते हैं। काला नमक आधा चम्मच, सम सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, ड्राइड मिंट लीव्स, पुदीना सूखा हुआ, इसे क्रश करके डाल देते हैं। एंड सम कोरिएंडर लीव्स ऑफ कोर्स। और अब इसे मिक्स कर लेते हैं विद द हेल्प ऑफ हैंड्स, विद द हेल्प ऑफ स्पून और एनीथिंग यू लाइक। अब इसमें डाल देते हैं ड्राइड मिंट पाउडर एंड सम चाट मसाला। द मसाला इज रेडी। अब बना लेते हैं हमारा सैंडविच इन द सैंडविच मेकर। आप इसे घी या बटर किसी में भी सेक सकते हैं। एंड इट्स रेडी टू ईट। इसे सर्व कीजिए टमेटो केचप, इमली चटनी, ग्रीन चटनी और एनीथिंग यू लाइक। So I hope you like the video. Please like, comment, share and subscribe, and thanks for watching guys. Bye bye.